हे गोविंद, मेरे जीवन के सुख में दुख में तुमने कभी मेरा साथ नहीं छोड़ा। हर मोड़ पर मेरे साथ खड़े रहे। मैं गिरा तो संभालने के लिए तुम दोनों बाहें खोल कर हमेशा खड़े रहे। हे नाथ, बस इतनी कृपा करना कि मैं तुम्हें कभी भूलूं नहीं। मैं इस विश्वास के साथ जीऊं कि तुम हर पल हर क्षण मेरे साथ हो।